तो असाइनमेंट सिक्स डी क्वेश्चन नंबर फाइव क्वेश्चन नंबर फाइव जो है असाइनमेंट सिक्स का कीपिंग द वोल्टेज ऑफ द चार्जिंग सोर्स कांस्टेंट What would be the percentage change in the energy stored in a parallel plate capacitor if the separation between its plates were to be decreased by 10%? बल्कि नहीं ऐसा बहाया भी आप फटा कैपेसिटर तो इधर ना जुड़ी हुई है बैटरी और बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस है कांस्टेंट वी हुन वो कहता कि अगर बैटरी लगी रहे बैटरी कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस प्रोवाइड कर रही है ਉਹ ਨਹੀਂ ਬਦਲਾਅ ਕਰਨਾ ਪਰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕੈਪੈਸਿਟਰ ਦੀਆਂ ਦੋ ਪਲੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਟੈਂਸ ਸੀਗਾ ਉਹਨੂੰ 10% ਘਟਾ ਦਿੱਤਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਜੇ 10% ਘਟਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਜੇ ਡਿਸਟੈਂਸ ਪਹਿਲਾਂ ਡੀ ਹੈ ਤਾਂ ਡੀ ਚੋਂ ਡੀ ਬਾਈ 10 ਮਾਈਨਸ ਕਰਤਾ ਰਹਿ ਕਿੰਨਾ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ 10% ਘਟਾਇਆ ਡਿਸਟੈਂਸ ਹੈ ਨਾ ਡੀ ਦਾ 10% ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਡੀ ਬਾਈ 10 ਤੋਂ ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਡੀ ਸੀ ਤੋਂ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਇਨ ਡਿਸਟੈਂਸ 10% ਆਫ ਡੀ ਤੋਂ ਦੇਰਫੋਰ ਫਾਈਨਲ ਡਿਸਟੈਂਸ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਡੀ ਮਾਈਨਸ 9d by 10 तो इधर मतलब j r डिस्टेंस 9d by 10 रह गया था कैपेसिटेंस हम बदल चुकी है कितनी हो गई c डैश और c की वैल्यू है कि है एप्सिलॉन नॉट a by d तो c डैश है एप्सिलॉन नॉट a ओवर तो ये पुरानी कैपेसिटेंस है मतलब नवी कैपेसिटेंस बढ़ गई है
ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨਿਕਾਲਣਾ ਕੀ ਹੈ ਚੇਂਜ ਇਨ ਐਨਰਜੀ ਸੋਰਸ। ਆ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਕੰਮ ਹੈ, ਆ ਫਾਈਨਲ ਹੈ, ਤੇ ਚੇਂਜ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਫਾਈਨਲ ਮਾਈਨਸ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ। ਹੁਣ ਫਾਈਨਲ ਵੈਲਿਊ ਬਣਨੀ ਹੈ ਹਾਫ ਸੀ ਡੈਸ਼ ਵੀ ਸਕੁਅਰ, ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਬਣਨੀ ਹੈ ਹਾਫ ਸੀ ਵੀ ਸਕੁਅਰ। ਹੁਣ ਹਾਫ ਬੀ ਸਕੁਅਰ ਕਾਮਨ ਹੈ ਸੀ ਡੈਸ਼ ਮਾਈਨਸ ਸੀ, ਸੀ ਡੈਸ਼ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 8 ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 8 ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਕੀ ਹੈ ਦੇਖੋ, separation between the plates of charged capacitor is to be increased.
ਅਗਰ ਕੈਪੈਸਿਟਰ ਦੀਆਂ ਦੋ ਪਲੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸਟੈਂਸ ਹੈ d, ਇਹਨੂੰ ਕਰਤਾ ਸੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਕਰਕੇ d ਡੈਸ਼, ਤਾਂ ਆ ਜਿਹੜੀ ਕੈਪੈਸਿਟੈਂਸ ਹੈ ਉਹ d ਦੇ ਵਧਣ ਨਾਲ ਘਟ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ c ਡੈਸ਼। ਤਾਂ ਫਾਈਨਲ ਕੈਪੈਸਿਟੈਂਸ ਘੱਟ ਹੈ, ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਨੋਟ ਕਰਨਾ। ਸਿਗਮਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿਊ ਬਾਏ ਏ,
ਚਾਰਜ ਓਵਰ ਏਰੀਆ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਊ ਕੈਪੀਟਲ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਪਲੇਟ ਤੇ ਚਾਰਜ ਕਿਊ ਹੈ। ਸੋ ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਪੈਸਿਟਰ ਦੇ ਆਰਟੀਕਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ ਵੀ ਕਪੈਸਿਟਰ ਦੀਆਂ ਦੋ ਪਲੇਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਪਲੇਟ ਦੂਸਰੀ ਪਲੇਟ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਫੋਰਸ ਲਗਾਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੌਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੁੰਦਾ? ਟੋਟਲ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਪਲੇਟ ਦਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ। ਸੋ ਇੱਕ ਪਲੇਟ ਦਾ, ਸਿੰਗਲ ਪਲੇਟ ਦਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਸਿਗਮਾ ਬਾਏ 2 ਐਪਸਾਈਲਨ ਨਾਟ, ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਮਿਲ ਕੇ ਹੁੰਦਾ ਸਿਗਮਾ ਬਾਏ ਐਪਸਾਈਲਨ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀਆਂ, ਈ ਸਿੰਪਲ ਕਰ ਲਓ ਇੱਥੇ। ਅੱਛਾ, ਸਿਗਮਾ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੀ ਹੈ? ਈ ਓਵਰ ਏ। ਸੋ ਕਿਊ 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 ਸਕੁਅਰ 2 ਐਪਸਾਈਲਨ ਨਾਟ ਏ ਇਨਟੂ ਡਿਸਪਲੇਸਮੈਂਟ। ਇਹ ਉਦੋਂ ਦਾ ਵਰਕ ਕਰਨਾ ਜਦੋਂ ਬੈਟਰੀ ਉਤਾਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਤੇ ਇਹੀ ਫਾਰਮੂਲਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਲੱਗਣਾ, ਸੇਮ ਫਾਰਮੂਲਾ ਵਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ ਕੋਈ ਫਰਕ ਆਣਾ। ਪਰ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਬੈਟਰੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਊ ਕੌਂਸਟੈਂਟ ਹੈ, ਜਿੰਨਾ ਹੈ ਉਨਾ ਹੀ ਹੈ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਬੈਟਰੀ ਉਤਾਰ ਲੱਗੀ ਰਹਿ ਗਈ, ਸੋਰੀ ਆਹ ਉਤਾਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਆਹ ਲੱਗੀ ਰਹਿ ਗਈ, ਜਦੋਂ ਲੱਗੀ ਰਹਿ ਗਈ ਬੈਟਰੀ ਤਾਂ ਵੀ ਕੌਂਸਟੈਂਟ ਹੈ, ਸੀ ਘੱਟ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਕਿਊ ਕੱਢਣ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਸੀ ਵੀ। ਇਹ ਵੀ ਕੀ ਕਰ ਜਾਏਗਾ? ਜਦੋਂ ਬੈਟਰੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਕਿਊ ਨੇ ਘੱਟ ਜਾਣਾ, ਜਦੋਂ ਕਿਊ ਘੱਟ ਗਿਆ ਤਾਂ ਆਹ ਵਰਕ ਡਨ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਘੱਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਤੋ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਕਿੱਦਾਂ ਲਿਖਣਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਹੈ ਸਾਰੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ। ਤੋ ਲਿਖੋ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ ਪਹਿਲਾਂ,
क्वेश्चन नंबर 10 दे। एनर्जी स्टोर्ड इन ए कैपेसिटर, कैपेसिटर का फार्मूला या तो होएगा हाफ सी वी स्क्वायर या होएगा हाफ क्यू स्क्वायर वाइज या होएगा हाफ क्यू वी या होएगा हाफ एप्सिलॉन नॉट ई स्क्वायर डीवी इंटीग्रेशन फॉर वॉल्यूम। मतलब जे थोड़े सामने इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन हुए और एनर्जी स्टोर्ड करनी हुए तो आ फार्मूला काम में आता है। थोड़ा क्वेश्चन पढ़ो दसवां। कहता पैरेलल प्लेट कैपेसिटर हैज यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड ही एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर कटो। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਫਾਰਮੂਲੇ ਨੇ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਇੱਥੇ ਸਾਡੀ। ਅੱਛਾ, ਜਦੋਂ ਆ ਫਾਰਮੂਲਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਟਰਮ ਕਾਂਸਟੈਂਟ ਹੈ, ਕਾਂਸਟੈਂਟ ਟਰਮ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਣੀ, ਆ ਰਹਿ ਜਾਣੀ ਸਿਰਫ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਟੋਟਲ ਵਾਲਿਊਮ, ਹੁਣ ਪੈਰਲਲ ਪਲੇਟ ਕੈਪੈਸਿਟਰ ਹੈ ਆਪਾਂ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਵੈਸੇ ਹੀ ਜਾਣ ਕੇ ਜੋੜ ਲੈਂਦੇ ਤਾਂ ਆ ਏਰੀਆ ਵਾ, ਆ ਡਿਸਟੈਂਸ ਹੈ ਤੇ ਆ ਕਿਊਬੋਇਡ ਹੈ ਬੇਸਿਕਲੀ। ਇਹਦਾ ਵੋਲਿਊਮ ਕੀ ਆਇਆ AD, ਏਰੀਆ ਇੰਟੂ ਡਿਸਟੈਂਸ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਜਿਹੜਾ ਟੋਟਲ ਵੋਲਿਊਮ ਹੈ ਇਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਦੇਖੋ ਕਿਹੜਾ ਟਿਕ ਕਰ ਲਓ। ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਗਈ, ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 13 ਤੇ ਆ ਜਾਇਓ, ਕਰ ਲਓ ਨੋਟ। अच्छा क्वेश्चन नंबर 13 ना
यू गिवन है मानो, इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है, एनर्जी स्टोर्ड 1 जूल इन ए वॉल्यूम ऑफ 1 क्यूबिक मीटर लो, अभी गिवन है, अभी गिवन है, अभी गिवन है, आ कटनी वैल्यू है एप्सिलॉन नॉट की, फार्मूला थोड़े सामने है। तो व्हाट आंसर, एप्सिलॉन नॉट आ गया 2 यू ओवर ई स्क्वायर इनटू वॉल्यूम। इलेक्ट्रिक फील्ड है उत्थे पोटेंशियल एनर्जी कटन का बेसिक फार्मूला वा तो पकड़ लेना, ते जे इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट होए तो आ बन जाना फार्मूला, और आ सर्कल की टर्म का मतलब है टोटल वॉल्यूम, फिर लिखो क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 के विच केड़ा ग्राफ है, देखो क्यू वी ग्राफ है, चार्ज पोटेंशियल डिफरेंस ग्राफ, तो अपन दसना ये है कि एनर्जी स्टोर्ड केड़े केस च ज्यादा, दो है ना ग्राफ बने, तो नोट करके पहला लिख लो, नोट करके लिखियो अंडरलाइन करके, एरिया अंडर क्यू वी ग्राफ, चार्ज वोल्टेज ग्राफ ना, क्यू वी ग्राफ रिप्रेजेंट्स इलेक्ट्रिक एनर्जी स्टोर, मतलब अगर चार्ज ते वोल्टेज ग्राफ दिता हुए और एनर्जी स्टोर बारे आइडिया लेना हुए तो आप की करना उन्हें ग्राफ के अंदर एरिया देखना है ना, उन्हें तो कितने ग्राफ से थोड़े सामने दो, एक एक्स लई एक ज्यादा एरिया के लिए अंदर है एक्स दे, इधर मतलब एनर्जी स्टोर्ड एक्स दे विच ज्यादा, तो की लिखांगे एज, इधर आंसर की लिखूंगे एज एरिया अंडर क्यूबी ग्राफ रिप्रेजेंट्स, तो अपन क्वेश्चन दे आगे ना पहला जनरल लिखी सी स्टेट एज एरिया अंडर क्यूबी ग्राफ रिप्रेजेंट्स इलेक्ट्रिक एनर्जी स्टोर्ड, फॉर कैपेसिटर एक्स मोर एनर्जी स्टोर्ड
क्यों? बिकॉज एरिया अंडर दिस ग्राफ इज मोर, और एक ग्राफ बना भी लो दोनों अपने आंसर च ताकि पता लग जाए ना। क्वेश्चन नंबर 11, तो 11 च कहते एक स्फेरिकल मेटल शेल है जिसका रेडियस है डी, और इसका चार्ज है क्यू। ਕੀਤਾ ਦਿਸ ਰੇਡੀਅਸ ਇਜ ਐਕਸਪੈਂਡਡ, ਤੋ ਆ ਸਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰਤਾ ਇਹਦਾ, ਐਕਸਪੈਂਡਡ ਦਾ ਰੇਡੀਅਸ ਹੋ ਗਿਆ a। ਵਰਕ ਡਨ ਕੱਢਣਾ, ਤੋ ਆ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਹੈ ਆ ਫਾਈਨਲ ਹੈ, ਹੁਣ ਕੱਢਣਾ ਵਾ ਵਰਕ ਡਨ ਬਾਏ ਦਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੋਰਸ। ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੱਢਦੇ ਹੁੰਦੇ ਵਰਕ ਡਨ ਅਗੇਂਸਟ ਦਾ ਫੋਰਸ, ਸੁੱਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਹਨਾ, ਤੋ ਵਰਕ ਡਨ ਬਾਏ ਦਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੋਰਸ ਮਾਈਨਸ ਡੈਲਟਾ ਯੂ ਹੈ। W A है by O against to the A बन गया initial minus final। और इतने initial energy के तरह निकालेंगे formula ला लेते हैं half using U is equal to energy stored half Q square by C। तो यू आई आएगा चार्ज तो होता ही रहा इनिशियली भी फाइनली भी, पर सी बदल गई स्फेरिकल शेल दी या स्फेरिकल कंडक्टर दी कैपेसिटेंस होती है 4 पाई एप्सिलॉन नॉट रेडियस, तो इनिशियल रेडियस बी है और फाइनल चार्ज तो होता ही रहा पर रेडियस बदल चुका हुआ। आप वैल्यूज बुक कर दीजिए, वर्क डन बाय बजाना यू आई की वैल्यू हाफ क्यू स्क्वायर 4 पाई एप्सिलॉन नॉट कॉमन आ गया 1 ओवर बी माइनस 1।
ਆਪਣਾ ਜੋ ਆਪਾਂ ਆਰਟੀਕਲ ਕਹੀਏ, ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆਰਟੀਕਲ ਹੈ। ਪੈਰਲਲ ਪਲੇਟ ਕਪੈਸੀਟਰ ਏ ਡੀ ਏ ਕੀ ਹੈ ਏਰੀਆ ਆਫ ਈਚ ਪਲੇਟ, ਡੀ ਕੀ ਹੈ ਡਿਸਟੈਂਸ ਬਿਟਵੀਨ ਦ ਟੂ ਪਲੇਟਸ, ਔਰ ਆਹ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅਗਰ ਵੈਕਿਊਮ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਪੈਸਿਟੈਂਸ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਡਿਰਾਈਵ ਕੀਤਾ ਸੀ ਵਿਦ ਵੈਕਿਊਮ, ਅੰਦਰ ਸਾਰਾ ਵੈਕਿਊਮ। ਹੁਣ ਆਪ ਇੱਥੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦਾ, ਹੁਣ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਕਪੈਸਿਟਰ ਹੈ ਪੈਰਲਲ ਪਲੇਟ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵਾ ਆਹ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਇੰਨੇ ਹਿੱਸੇ ਤੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਡਾਈਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਸਲੈਬ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਸਲੈਬ ਹੈ ਇਹਦੀ ਚੌੜਾਈ ਡੀ ਨਾਲੋਂ ਘੱਟ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਡੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਲੈਬ ਹੈ ਇਹਦੀ ਚੌੜਾਈ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਟੀ। ਜੇ ਇਹ ਸਲੈਬ ਪੂਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਘੇਰ ਲੈਂਦੀ ਇਸ ਪਲੇਟ ਤੋਂ ਇਸ ਪਲੇਟ ਤੱਕ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਟੀ ਕਿਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਡੀ ਦੇ, ਹਨਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਮਹਾਲੇ ਹੈ ਨੀ ਗਾ, ਉਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੇਸ ਆ ਜਾਣਗੇ। ਅੱਛਾ ਕੇ ਕੀ ਹੈ ਇਸਦਾ,
डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, क्लियर? डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। अच्छा हम अगर जो तो डेरिवेशन करनी है, तो अगर आप मान लिए कि आज ये प्लेट है मेटल दी, इधर चार्ज है प्लस क्यू, इधर पे चार्ज है माइनस क्यू, तो यदि सरफेस चार्ज डेंसिटी हो गई प्लस सिग्मा, यदि हो गई माइनस सिग्मा, तो सिग्मा की वैल्यू है क्यू बाय ए नंबर, ठीक है? अच्छा हम दोबारा देखियो, आ यही सारी जगह वा इतने इलेक्ट्रिक फील्ड है, पर ये इलेक्ट्रिक फील्ड वैक्यूम च है, इस करके असी इतने E का सिंबल E डॉट ले लेना, और के बराबर सिग्मा बाय एप्सिलॉन, ते सिग्मा इतने पुट कर पर वैल्यू नंबर। अच्छा हम वापस आइयो, ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੈਪੈਸਿਟਰ ਦੀਆਂ ਦੋ ਪਲੇਟਸ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚਾਰਜ ਤਾਂ ਉਨਾ ਹੀ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਬਦਲਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਫੇਸ ਚਾਰਜ ਡੈਂਸਿਟੀ ਵੀ ਉਹੀ ਰਹੀ। ਹੁਣ ਆ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵਾ ਆ ਵਾਲੀ, ਇਹ ਵੈਕਿਊਮ ਹੈ, ਖਾਲੀ ਹੈ, ਸੋ ਇੱਥੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਹੈ ਈ ਨੋਟ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਈ ਨੋਟ, ਪਰ ਦੇਖੋ आ जगह डाइलैक्ट्रिक वाली है, तो डाइलैक्ट्रिक दे अगर आले दुआले या जिथे डाइलैक्ट्रिक रखा जाए उथे इलैक्ट्रिक फील्ड ई नॉट होए, तो डाइलैक्ट्रिक दे अंदर इलैक्ट्रिक फील्ड ई हो जाता कि ना ई नॉट बाय ए, इन द सेल कराया हुआ, हाँ याद रखना है ना। अच्छा सुनाओ दोबारा, तो ये गल्लां नूं याद रखांगे तां गल बननी, ते आ है बी, ठीक है? हुण वैसे ही गल नूं समझा दे, अगर आ लंबाई इहनूं मैं डी वन लिखदा और आ है डी टू और आ है डी, ਤਾਂ ਡੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਡੀ ਵਨ ਪਲੱਸ ਡੀ ਟੂ ਪਲੱਸ ਟੀ, ਇਹੀ ਆ ਰਹੀ। ਡੀ ਵਨ ਪਲੱਸ ਡੀ ਟੂ ਇੰਨਾ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਇਹ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਥੱਲੇ ਲਿਖੇ ਜਾਂ ਲਿਖੋ, ਸਾਫ ਸਾਫ ਲਿਖਣਾ।
देखो, इस और इस सिचुएशन की फर्क आ गई। इसे विच कैपेसिटर दिया दो प्लेट्स दे विच वैक्यूम है, विद वैक्यूम है ना। ते हम आप कंटेन जा रहे हैं कैपेसिटेंस ऑफ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर विद डाइइलेक्ट्रिक स्लैब। डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल मीडियम है, तो मटेरियल मीडियम होने करके असी कैपेसिटेंस का सिंबल CM लिख लेना। मतलब ये उस वक्त की कैपेसिटेंस है जदों अंदर मटेरियल मीडियम आ गया वैक्यूम की जगह, तो इस करके निशानी लग गई है ना CM। अच्छा, कैपेसिटेंस कटन का बेसिक फार्मूला होता कैपेसिटर की पॉजिटिवली चार्ज प्लेट का चार्ज ते दोनों प्लेट्स दे विच पोटेंशियल डिफरेंस। तो मान लो पोटेंशियल डिफरेंस है और पोटेंशियल डिफरेंस काट लीए तो गल बन जानी। कितना देखियो हुण वी नु कितना कहना, कल भी न्यूमेरिकल किया सी। देखो इस प्लेट तो इस प्लेट तक जाते हुए एक आ हिस्सा है, मान लो आ पोटेंशियल डिफरेंस है वी वन, आ है वी टू और आ है वी थ्री। तो V हो गया V1 प्लस V2 प्लस V3। अच्छा, जो तुम आपका V1 वाला हिस्सा देखते हैं ना, इन्हीं जगह का इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है, कितना E0, और इसकी लंबाई है कि है D1। तो जिन्ने जे आपा यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड जो दो पॉइंट्स की पोटेंशियल डिफरेंस करना, तो असि की करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड के लेंथ नू मल्टीप्लाई कर देने। तो कटे सी पिछली बारी V इज इक्वल टू ED, बस हम फर्क की है हम आपा पहला V1 करना। V1 की हो जू इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू डिस्टेंस E0 इनटू D1, मतलब एदी वैल्यू दे आपा लिख सकते हैं E0 D1 प्लस। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਿਫਰੈਂਸ ਕਰਨਾ ਆ ਵਾਲਾ V2, ਇਹ ਡਾਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ E0 ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਵਾ E ਹੈ, ਔਰ ਇਹਦੀ ਲੰਬਾਈ ਕਿੰਨੀ ਹੈ 3 ਪਲੱਸ V3 ਕੀ ਲਿਖੋਗੇ E0 ਇਨਟੂ D2। दोनों इकट्ठे करके सोचो कितना लिखता है ना। और आप डायग्राम के थले D1 प्लस D2 की जगह की लिख सकते हैं E0 by K।
बन गया E नॉट, दोनों जो कॉमन आ गया आ है D माइनस T प्लस आ बचना T बाय K, और इन्हें तो आप इतना लिख सकते हैं E नॉट D माइनस, देखो माइनस टी अंदर ला जाओ तो आ माइनस टी बन जाए प्लस पी वाई के आई से इनकी आ गई इस तक पहुंच जाओ E नॉट की वैल्यू इक्वेशन नंबर 3 की लिख सकते हैं Q ओवर A एप्सिलॉन नॉट यूजिंग इक्वेशन 3, तो V कट के तो हो गया था ना, अगर विद वैक्यूम पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की कैपेसिटेंस है एप्सिलॉन नॉट ए बाय डी, तब विद डाइइलेक्ट्रिक स्लैब आया पर इधर जो डाइइलेक्ट्रिक स्लैब जड़ी है उसकी थिकनेस कितनी है डी नहीं है टी है डी तो कट आया नंबर 4 बन गया है। और इनू असि आ सारा हो गया नोट, और इस सारे नो तुसी अलग अलग मैनिपुलेशन की जा सकती, देखो इधर ये इसको बाद एप्सिलॉन नॉट ए आ जड़ी नीचे करन है वाली मैं की करन लगा डी नु कॉमन कटन लगा इंदा बाहर कर लिया जी
ਜੇ ਡੀ ਕੋਮਨ ਕੱਢਿਆ ਤਾਂ 5 ਬਣ ਗਿਆ ਆ ਟੀ ਬਾਈ ਡੀ ਇਦਾਂ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ ਵਾਪਸ ਡੀ ਨੂੰ ਬ੍ਰੈਕਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੈ ਜੂਗੇ ਤਾਂ ਆਹੀ ਸੇਮ ਬਣ ਜਾਣਗੇ ਤਾਂ ਇਦਾਂ ਲਿਖਣ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਟਰਮ ਹੈ CM capacitance with dielectric slab pattern ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਨੰਬਰ 4 ਵੀ ਹੈ 4 ਉਦੋਂ ਕੰਮ ਆਣਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਏਰੀਆ ਤੇ ਡਿਸਟੈਂਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਤੇ CR ਫਾਰਮੂਲਾ ਨੰਬਰ 5 ਉਦੋਂ ਕੰਮ ਆਣਾ ਜਦੋਂ ਵੈਕਿਊਮ ਵਾਲੀ ਕੈਪੈਸਿਟੈਂਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਦੋਨੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਆ ਜਿਹੜੀ ਟਰਮ ਹੈ ਨਾ ਵਾਲੀ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਆ ਜਿਹੜੀ ਟਰਮ ਹੈ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ 1 ਮਾਈਨਸ ਸਮਥਿੰਗ ਇਹ 1 ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ 1 ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਉਹ ਨਿਊਮੀਰੇਟਰ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਸੋਚ ਲਓ 1 ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਪੁਆਇੰਟ 2 ਹਨਾ ਜਾਂ ਪੁਆਇੰਟ 1 ਸੋਚ ਲਓ ਸੌਖਾ ਕਰ ਲਓ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆਊਗਾ 50 ਹੋ ਜਾਣਾ 5 ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ 1 ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਆਨਸਰ ਨਿਊਮੀਰੇਟਰ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਡ ਨਿਊਮੀਰੇਟਰ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋਏ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਕਿ ਕਪੈਸਟਰ ਬਿਨਾਂ ਡਾਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਦੇ ਤੇ ਵਿਦ ਡਾਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਡਾਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਕਪੈਸਟੈਂਸ CMC ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਡਾਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਕਪੈਸਟਰ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ ਇਨਸਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਮਤਲਬ ਅਗਰ ਇੱਕ ਕਪੈਸਟਰ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਡਾਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਦੇ ਤੇ ਉਹੀ ਕਪੈਸਟਰ 'ਚ ਡਾਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਸਲੈਬ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਕਪੈਸਟੈਂਸ ਵੱਧ ਜਾਣੀ ਹੈ ਜੇ ਕੱਢ ਲਈ ਗਈ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਘੱਟ ਜਾਣੀ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਭੁੱਲਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਲਿਖ ਲਓ ਨੋਟ ਕਰਕੇ ਵੈਨ ਇਹ ਡਾਈਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਸਲੈਬ ਇਜ਼ ਇਨਸਰਟਡ space between the two plates of capacitor then capacitance of the capacitor will increase karegi acha hon likho special case ya cases aaye pehla
if dielectric slab fills the whole space, पूरी जगह तो घेर ले, वो कदों हो सकता है जदों dielectric slab भी जड़ी thickness है t, वो कितने बराबर हो जाए? d के बराबर। तो j t d के बराबर है, तो फिर c m कितने बराबर हो जाएगा? c 1 माइनस p की जगह भी d आ गया। आवान हो गया जे डाइलेक्ट्रिक ने पूरी जगह ही घेर गई है तब फिर आपा कह सकते हैं कि सीएम की वैल्यू C नालों K times हो जाएंगे, K की dielectric constant, पर ये उदों लगना फार्मूला वाला, जदों पूरी जगह dielectric ने occupy कर दी, जे काट गिती है फिर आप फार्मूला लगे, विदेश फरक है ना, हुण आजो, अच्छा, हुण B के इस लिखन लगे हो, देखियो, if conducting slab एक लग केस आ गया, conducting slab is placed dielectric नहीं conducting conductor metal फिर की हो तो होना की है conducting slab का मतलब है dielectric constant infinity ठीक है जेड़ा result असी conductor dielectric ले use की आवाला इनु conductor ले बना ले की करना इधे result जितने k है वो infinity put कर दे C over 1 minus T by T 1 over infinity 0 on the order 1 ho gayi to conducting slab ke liye a result आर्टिकल है काफी इंपॉर्टेंट है ये दे हम दे पूरे चांसेस है ना कल वो शॉर्ट टेस्ट दे दियो ते बस खत्म हो गया हूं एक ग्रुपिंग ऑफ सीरीज पैरेलल ही रह गई बट असाइनमेंट देखो कि नहीं टाइम कितना हो गया 7 बजे हले असाइनमेंट कर लो परसों तक हो जाऊं काम खत्म तो है
नंबर सिक्स ई, सिक्स ई यानी क्यों वो कॉपी में मिला गई हमने दिए था तो पढ़ता नहीं है सिक्स ई देखो भाई पहला क्वेश्चन इनकम्प्लीट है बिल्कुल छोड़ दो दूसरे तो जाओ क्वेश्चन नंबर सेकंड सिक्स ई का सेकंड क्वेश्चन इस स्लैब ऑफ मटेरियल ऑफ डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के हैज द सेम एरिया एज द प्लेट्स ऑफ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर बट थिकनेस 3/4 डी Where D is the separation between the plates, how is the capacitance changed when the slab is inserted between the plates? गल की है simply कि जदों parallel plate capacitor बिना slab के है तो उसकी capacitance है इन्हीं पर जदों उन्हें जो slab पाती है तो उसकी capacitance कटन का formula आप लिखने हैं CM is equal to C नीचे की हमारा 1 माइनस भी याद होना चाहिए है ना हुन पाटे केस तो नहीं की देता भी जेडी स्लैब की थिकनेस है वो कितनी है 3/4 डी है ये गिवन है इसका मतलब स्लैब पाने के बाद जेडी कैपेसिटेंस है वो कितनी हो गई सी 1 माइनस t by d की आ गया 3/4 1 माइनस 3/4 माइनस माइनस प्लस इन सॉल्व कर 1 माइनस 3/4 1/4 हाँ नवीन कैपेसिटेंस है तो तुझे इतना कर सकते हो बाकी का सारा मैथमेटिक्स है 1/4 कॉमन है 4 ऊपर चला गया एक इतना भी कर सकते हैं 4kc/k+3
क्वेश्चन नंबर थ्री देख लो। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर इज मेंटेन्ड एट ए सर्टेन पोटेंशियल डिफरेंस। क्वेश्चन नंबर थ्री, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर इज मेंटेन्ड एट सर्टेन पोटेंशियल डिफरेंस। मान लो पोटेंशियल डिफरेंस है वी, उस वक्त कैपेसिटेंस है सी, चार्ज है क्यू, अपने वालों मान लिया क्यू वी सी, तब क्यू इज इक्वल टू सी वी। उनकी कहना हो When 3 millimeter thick slab is introduced between the plates, तो आर इन यह प्लेट्स है, इनच की कितनी स्लैब पार की, स्लैब पार नाल की हुआ, हाँ स्लैब पार की, तक कैपेसिटेंस की हो गई, CM, CM हो गई, स्लैब पार नाल, पर नाल होने पता नहीं क्या ये जड़ी कैपेसिटेंस है, थोड़ा ध्यान देना, ये जड़ी कैपेसिटेंस है, ये सी तो बड़ी होगी। अच्छा, क्योंकि बैटरी बारे कोई जिक्र नहीं है ना, मतलब बैटरी लग चुकी है, ये बैटरी लग गई है तो चार्ज सेम ही रहना है, चार्ज से फर्क नहीं पड़ना, पर पोटेंशियल डिफरेंस उन्हें बदल गया पर वो कहता पोटेंशियल डिफरेंस नु सेम रखने ले की कितना सी आ जेड़ा डिस्टेंस सीगा इनु कितना बताता इतना मिलीमीटर बता दो जैसे यही कितना है ना। और इसका मतलब की हुआ फर्क समझो पुत्र, इसका मतलब हो गया आ जड़ी स्लैब है, सॉरी आ जड़ा कैपेसिटर है, इसकी कैपेसिटेंस तो है एप्सिलॉन नॉट ए बाय डी, आ डी है, इसकी कैपेसिटेंस की हो चुकी है आ डी है प्लस आ वाला डिस्टेंस है ना, तो इसकी कैपेसिटेंस सी एन को की लिखेंगे एप्सिलॉन नॉट ए, नीचे की लेते हमने यार डी माइनस टी बाय सॉरी डी माइनस टी ब्रैकेट वन माइनस वन ओवर के आ टी है इसे डी लिखने पर हूँ इसे इधर डी है क्योंकि यहाँ डिस्टेंस बढ़ चुका तो उनकी लिखा भी अपना इसे डी प्लस 2.4 मिलीमीटर ठीक है। समझना कितना ना देखो होना डिस्टेंस क्यों बताया गया ताकि जेड़ा नवा पोटेंशियल डिफरेंस है वो पुराने दे बराबर रहे। अच्छा क्योंकि बैटरी लगी नहीं है इस करके नवा दे पुराना चार्ज भी बराबर है, जे नवा पुराना चार्ज भी बराबर है पोटेंशियल डिफरेंस भी बराबर है ना मतलब फिर नवी और पुरानी कैपेसिटेंस भी
बराबर होनी चाहिए। मींस डिस्टेंस को आंदा उन्हें क्या है? मतलब पर्पस ये है कि नवी कैपेसिटेंस भी पुरानी दे बराबर है। अब हम नवी जड़ी है वो है पुरानी आ रहा है आ घटे क्या आपस क्रॉस मल्टीप्लाई करो d इज इक्वल टू d प्लस 2.4 माइनस d आ ही बन गया। हुन d जड़ा वा कटया जाना तो 2.4 आ गया d टी की वैल्यू कितनी देती है? टी होता स्लैब की थिकनेस कितनी? 3 मिलीमीटर। देखो एरिया ए दे छूट गई थी तो 2.4 इज इक्वल टू 3 1 माइनस इसको के कर लो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बड़ा आ गया भाई। कितना टाइम हो गया? हो गया कल